तो स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। मैंने ये प्लेटिना का इंजन ओपन किया है। इसमें दिखाते हैं आपको क्या कमी निकली है। इसके क्रैंक सेट है, ये भी ख़राब है। इसके बैरिंग भी ख़राब है दोनों, और इसके हेड के बाल्ब दोनों ख़राब है। ये जो बाल्ब है ये भी ख़राब है दोनों। और इसकी पिस्टन की हालत तो देख ही सकते हैं आप। इसका पिस्टन ख़राब है और इसकी क्लच प्लेट भी ख़राब है। और इसमें हम बोर कराएंगे 25 नंबर। बाकी इंजन की कंडीशन आप देख ही सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।